जब आप अपनी उंगलियां आप उंगली चटकाते हैं तो हैं, आवाज क्यों आती है? तो आवाज देखिए, क्यों आती है? ज्यादातर लोग सोचते हैं कि ये आवाज हड्डियों के आपस में टकराने से आती है और इसलिए इतनी तेज सुनाई नहीं देती है। टूटती। लेकिन असल में ऐसा बिल्कुल नहीं होता। तो फिर सच में क्या होता है, मैं बताता हूँ। लेकिन अगर आप नहीं चाहते कि आपके साथ ऐसा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आपके जोड़ों के अंदर एक फिसलन भरा तरल होता है जिसे सिनोवियल फ्लूइड कहते हैं। इस तरल में छोटी छोटी गैसें घुली होती हैं। जब आप उंगलियों को मोड़ते या खींचते हैं तो जोड़ों के अंदर दबाव बनता है और उससे गैस के छोटे बुलबुले बन जाते हैं। जब ये बुलबुले अचानक टूटते या घुल जाते हैं तभी वही कड़क या चटक की आवाज पैदा होती है।